बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम भाइयों और बहनों, आप देख रहे हैं गेम रिव्यू। आज मैं आपके लिए लाया हूँ एक न्यू गेम। उस गेम का नेम है एक्सट्रीम मोटर बाइक्स। तो चलो तो इसको इंस्टॉल करते हैं, हम खेल के देखते हैं तो जी ये खेलने में कैसी है। हमारी गेम इंस्टॉल हो रही है, अभी कुछ ही सेकंड में ये इंस्टॉल हो जाएगी। उसके बाद हम इसको प्ले करेंगे और खेलेंगे। गेम बहुत लंबी है, मैं वे वीडियो को स्टॉप कर देता हूँ। तो जी ये हमारी गेम इंस्टॉल होने वाली है, अभी कुछ ही सेकंड में हो जाएगी। उसके बाद हम इसको प्ले करेंगे और खेलेंगे।